बदलते मौसम के साथ हर किसी को सर्दी खांसी हो जाती है, इसलिए मैं बना रही हूँ जिंजर कैंडी। आपको इसे धीमी आंच पे अदरक, लौंग, काली मिरी के साथ इसका रस निकालना है। गुड़ के साथ आपको लो फ्लेम पे काला नमक के साथ में आपको उसको कुक करना है। वाटर टेस्ट करना है जहाँ पे वो क्रैक होना चाहिए। उसके बाद आप ग्रीस कंटेनर पे कहीं पर भी ये ड्रॉपलेट्स डाल सकते हैं, बट मेरा इम्परफेक्टली परफेक्ट हो गया है।